23 सितंबर 1908 बिहार के सिमरिया में जन्म हुआ ननुहा का हिंदी काव्य जगत में एक सूर्योदय हुआ, जो थे राष्ट्र कवि रामधारी सिंह दिनकर। अपने नाम की ही भांति चमकते दिनकर का जन्म एक गरीब परिवार में हुआ, लेकिन पढ़ने लिखने की ललक तो बचपन से ही रगों में दौड़ रही थी। परंतु 2 वर्ष की आयु में पिता का साया उठ गया और आर्थिक स्थिति चरमरा गई। लेकिन बड़े भाई ने पूरी जिम्मेदारी से जो कहा कि मैं नहीं पर ननुआ आगे पढ़ेगा, इन शब्दों ने मानो हिंदी काव्य जगत के प्रथम स्वर्णिम पृष्ठ की शुरुआत ही कर दी। संस्कृत में प्रारंभिक शिक्षा गांव से हुई, आगे चलकर पटना विश्वविद्यालय से स्नातक किया और अध्यापक हो गए। भाषाओं में संस्कृत हिंदी का साथ तो हमेशा रहा, लेकिन बांग्ला, अंग्रेजी और उर्दू का भी उन्होंने बहुत गहन अध्ययन किया। परतंत्र भारत में सब रजिस्ट्रार, उपकुलपति व हिंदी सलाहकार जैसे कई पदों पर रहकर कार्य किया। परंतु आजाद भारत का स्वप्न हृदय में संजोए हुए कई उद्वेलित कर देने वाली कृतियां उस समय भी लिखी, जो धारा प्रवाह के विपरीत तो थी और इसकी वजह से काफी बार बहुत कुछ उन्हें झेलना भी पड़ा। वहीं बात करें आजाद भारत की, तो सरकार की नीतियों पर बेबाक टिप्पणी करने से वे तब भी नहीं कतराए जबकि वे सरकार में ही राज्यसभा के सांसद थे। इस बात का पता इससे चलता है कि जब वे नेहरू के लिए लिख देते हैं कि देखने में देवता सदृश लगता है, बंद कमरे में बैठकर गलत हुक्म लिखता है, जिस पापी को गुण नहीं गोत्र प्यारा हो, समझो उसी ने हमें मारा है। दिनकर की इसी रक्त प्रवाह को तीव्र कर देने वाली रचनाओं में से एक है समरशेष। रचना 1954 की है, लेकिन प्रासंगिकता आज भी उतनी ही रखती है। अक्सर कवि जो भी लिखते होंगे उन्हें यह लगता है कि उनकी कविता की प्रासंगिकता कभी खत्म ही ना हो, लेकिन दिनकर की ये उन कविताओं में से है जिसको वो स्वयं सोचते होंगे इसकी प्रासंगिकता जितनी जल्द हो सके खत्म हो जाए। लेकिन बदला हुआ आज भी कुछ नहीं दिखता और इन शब्दों में आज भी वही सच्चाई भारत के समक्ष खड़ी है। मां सरस्वती मुझे आशीर्वाद दें कि राष्ट्र कवि के इन चमत्कारिक शब्दों के साथ मैं न्याय कर सकूं। ढीली करो धनुष की डोरी, तरकस का कस किसने कहा, युद्ध की बेला चली गई, शांति से बोलो। किसने कहा और मत भेदो, हृदय वहनी के शर से, भरो भुवन का अंग कुमकुम से, कुसुम से, केसर से। कुमकुम लेपूं किसे, सुनाऊं किसको कोमल गान, तड़प रहा आंखों के आगे, भूखा हिंदुस्तान, भूखा हिंदुस्तान। फूलों के रंगीन लहर पर ओ उतरने वाले, ओ रेशमी नगर के वासी, ओ छवि के मतवाले, सकल देश में हाला हल है, दिल्ली में हाला है, दिल्ली में रोशनी शेष, भारत में अंधियाला है। मखमल के पर्दों के बाहर, फूलों के उस पार, जो का त्यों है खड़ा आज भी, मरघट सा संसार, मरघट सा संसार। वह संसार जहां तक पहुंची अब तक नहीं किरण है, जहां क्षितिज है शून्य अभी तक, अंबर तिमिर वरण है। देख जहां का दृश्य आज भी अंतःस्थल हिलता है, मां को लज्जा वसन और शिशु को न क्षीर मिलता है। पूज रहा है जहां चकित हो, जन जन देख आकाज, 7 वर्ष हो गए राह में, अटका कहां स्वराज, अटका कहां स्वराज। अटका कहां स्वराज, बोल दिल्ली तू क्या कहती है, तू रानी बन गई वेदना, जनता क्यों सहती है। सबके भाग्य दबा रखे हैं किसने अपने कर में, उतरी थी जो विभा हुई बंदिनी बता किस घर में। समर शेष है यह प्रकाश, बंदी ग्रह से छूटेगा, और नहीं तो तुझ पर पापिनी महावज्र टूटेगा, महावज्र टूटेगा। समर शेष है उस स्वराज को सत्य बनाना होगा, जिसका है ये न्यास उसे सत्वर पहुंचाना होगा। धारा के मग में अनेक जो पर्वत खड़े हुए हैं, गंगा का पथ रोक इंद्र के गज जो अड़े हुए हैं। कह दो उनसे झुके अगर तो जग में यश पाएंगे, अड़े रहे अगर तो ऐरावत पत्तों से बह जाएंगे, पत्तों से बह जाएंगे। समर शेष है जनगंगा को खुलकर लहराने दो, शिखरों को डूबने और मुकुटों को बह जाने दो। पथरीली ऊंची जमीन है तो उसको तोड़ेंगे, समतल पीटे बिना समर की भूमि नहीं छोड़ेंगे। समर शेष है चलो ज्योतियों के बरसाते तीर,
खंड खंड हो गिरे विषमता की काली जंजीर, विषमता की काली जंजीर। समर शेष है अभी मनुज बख्शी हुंकार रहे हैं, गांधी का पे रुधिर जवाहर फुंकार रहे हैं। समर शेष है अहंकार इनका हरना बाकी है, वृक को दंतहीन अहि को निर्विष करना बाकी है। समर शेष है शपथ धर्म की लाना है वह काल, विचरे अभय देश में गांधी और जवाहरलाल। तिमिर पुत्र ये दस्यु कहीं कोई दुष्कांड रचेना, सावधान हो खड़ी देश भर में गांधी की सेना। बलि देकर भी बलि स्नेह का मृदुवत साधो रे, मंदिर और मस्जिद दोनों पर एक तार बांधो रे। समर शेष है नहीं पाप का भागी केवल व्याग, जो तटस्थ हैं समय लिखेगा उनके भी अपराध, उनके भी अपराध।